बच्चों का पसंदीदा खिलौना पोपट फैक्ट्री में कैसे बनता है, चलिए देखते हैं। पोपट बनाने के लिए सबसे पहले रबर के पेड़ों से लिक्विड रबर को इकट्ठा करके फैक्ट्री में लाया जाता है। फिर लिक्विड रबर को पोपट के सांचों में भरकर उबलते हुए पानी में डाल दिया जाता है। इसके बाद सांचों में से एक्स्ट्रा रबर को निकाल देते हैं और सांचों को ठंडे पानी में डालकर बाहर निकाल लेते हैं। अब एक प्लास की मदद से पोपट को सांचों से बाहर खींच लिया जाता है। इसके बाद पोपट के पैरों में सीटी लगाकर सर को चिपका दिया जाएगा। अब बारी है पोपट के ऊपर रंग करने की, जिससे पोपट सुंदर और आकर्षक दिखाई देता है। आखिर में पोपट के गले पर रिंग बनाने के साथ चोंच को भी लाल रंग दे देते हैं। अब तैयार पोपट को नेट में रखकर मार्केट में भेज दिया जाएगा।